गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। विबग्योर आर्ट एंड क्राफ्ट की बुक निकालेंगे बच्चे। इसमें आज आप निकालोगे पेज नंबर 2929। 28 कर लिया था ना हमने लास्ट टाइम, आज 29 करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या है, ए फॉक्स। फॉक्स बना है यहाँ पर। टीयर न्यूज़पेपर इनटू स्मॉल पीसेस एंड पेस्ट दैम ऑन द फॉक्स एज शोन, देन कलर इट। सबसे पहले तो ऑरेंज कलर करेंगे, और जहाँ जहाँ ये आपको न्यूज़पेपर दिख रहे हैं, कटिंग छोटे छोटे इस तरह से न्यूज़पेपर कटिंग कर लेंगे। देखो मैंने कर लिया है ना, ठीक है। आप भी ऐसे कटिंग करके रख लेना छोटी छोटी, और जैसे जैसे मैं बताती जाऊंगी वैसे वैसे करते जाना। चलो हम सबसे पहले ऑरेंज कलर कर लेते हैं। डेट डाल लेना ज़रूर से आज बच्चों। बिल्कुल जहाँ जहाँ ऑरेंज कलर है ना फेस पे, देखो वहीं वहीं करना है, ठीक है। मैं मार्क कर देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। करना स्टार्ट करिए। यहाँ कलर करने के बाद फेस पे यहाँ तक ऑरेंज करने के बाद अब यहाँ पूरे में, ठीक है। देखो मार्क कर रही हूँ यहाँ तक पूरा, फिर ये वाला, और फिर ये वाला। यहाँ से देख देख के करो, ठीक है। फिर ये करिए। देखिए आप देखते जाइए बेटा, कलर हो गया। अब क्या करना है, आपने छोटे छोटे पीस करने हैं न्यूज़पेपर के, जैसे मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। और इनको यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। सबसे पहले आप इधर ना ऐसे ये लगा लेना, फेविकॉल यूज़ करोगे या फेविस्टिक यूज़ करोगे, जो भी यूज़ करोगे ना, ऐसे लगा लेना जहाँ जहाँ आपको न्यूज़पेपर की कटिंग लगानी है, ठीक है। देखिए ये साइड हमारी हो गई है। अब इस साइड पे हम लगाएंगे। ये हाथ में चिपकता है ना बेटा, इसलिए कंपास यूज़ कर रही हूँ मैं। ठीक है, ये भी डन हो गया अब आपका इधर से। अब यहाँ पर ईयर पे करेंगे हम। देखो ईयर पे लगाए ना यहाँ पर,
तो जहाँ जहाँ है पहले फेविकॉल लगा लो। ठीक है, ईयर भी हो गया। अब इतना स्पेस बचा है तो हम इतना पहले कर लेते हैं। ऐसे ही करना है ना आपको, बिल्कुल देखो। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे फेविकॉल लगा लीजिए, फेविकॉल या फेविस्टिक जो भी आप यूज़ कर रहे हैं। अब लगाना शुरू करेंगे आप। ठीक है, ये भी कंप्लीट है। अब यहाँ पर लगाएंगे फेविकॉल या फेविस्टिक। यहाँ से निकल गया है, इसको वापस लगा रही हूँ।
कंप्लीट है आपका। आपको इसी तरह से छोटे छोटे पेपर कट करके न्यूज़पेपर का तब आपको टेयरिंग करनी है, ठीक है।